نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے پاکیزگی کی حالت میں یعنی باوضو ہو کر رات گزاری اس کے بستر میں ایک فرشتہ رات گزارتا ہے رات کی جس گھڑی وہ بیدار ہوتا ہے تو وہ فرشتہ کہتا ہے اے اللہ اپنے فلاں بندے کو بخش دو کیونکہ اس نے باوضو ہو کر رات گزاری. یہ سلسلہ تو صحیحہ کی حدیث ہے 2417. کتنا چھوٹا سا عمل ہے اور کتنی بڑی بات ہے کہ اگر ہم باوضو ہو کر سو رہے ہیں, پہلی بات ہمیں تو پتہ ہی نہیں, کیا پتہ سوتے سوتے ہی ہماری جان نکل جائے, تو ہم باوضو ہوں گے. ہم باوضو ہوں گے, ہم نے باقاعدہ اہتمام کیا ہوگا کہ ہم نے اللہ سے ملنا ہے. اور جب بندہ کسی بھی چیز کے لیے تیار ہوتا ہے کہ میں نے کسی سے ملنا ہے, تو جب وہ اسے ملتا ہے پھر وہ ڈرتا نہیں ہے. لیکن اگر ایک دم سے کوئی آ جائے تو بندہ ایک دم گھبرا جاتا ہے. اگر آپ ریڈی ہیں کہ آپ کے گھر میں مہمان آنے والے ہیں تو آئیں گے, آپ خوش ہوں گے, آپ ویلکم کریں گے, آپ ان کی خاطر تواضع. لیکن جب ایک دم سے کوئی مہمان آتا ہے یا کوئی آتا ہے, آپ گھبرا جاتے ہیں, اوہ میرا دوپٹہ کہاں ہے, یہ چیز صحیح نہیں ہے, صفائی نہیں ہوئی ہے, اس طرح کیسے ہوتا ہے. ہمیشہ یاد رکھیے, ہمیشہ تیار رہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات کے, کیونکہ ہم میں سے کسی کو نہیں پتا کہ ہماری موت کب آنی ہے. اور جب ہم مینٹلی طور پہ تیار ہوں تو ہم کیا کریں گے, ہم اپنے طور طریقوں کو صحیح رکھیں گے. اور جب طور طریقوں کو صحیح رکھیں گے تو ایک دم موت کا فرشتہ آ جائے گا تو کیا ڈر جائیں گے؟ نہیں, وہ آگے مجھے لینے کے لیے میری اصلی جگہ پہ, الحمدللہ میں نے اپنا کام کر دیا, لیٹس گو. اس کے لیے ہر وقت کی تیاری بڑی ضروری ہے. اس وقت کے لیے اپنے دل میں ہر وقت ایک دوسرے کے خیر خواہ رہنا بہت ضروری ہے. اور اتنا خوبصورت عمل آج ہم نے سیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور جو میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں تو اس بات میں تو کوئی شک ہی نہیں ہوتا کہ اگر ہم باوضو ہو کر سوئیں گے تو ایک فرشتہ ہمارے ساتھ ہوگا, اور جب کبھی ہم بیدار ہوں گے, کروٹ بدلیں گے, تو کیا کہے گا؟ اللہ سے یا اللہ اس کو بخش. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہم نے ہر چھوٹے چھوٹے عمل کے پوائنٹس ڈیلی روٹین میں ایڈ کرنے ہیں, اور بڑی بڑی چیزیں اپنے اندر ڈالنی ہیں تاکہ ہم بہترین امت کے بندے بن سکیں. پچھلی نشست میں ہم نے بہت امپورٹنٹ پوائنٹس دیکھے, کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کا قیام کیا, پھر کیسے موقعات مدینہ وہ ہوئی, اور اس کے بعد موقعات مدینہ کیا تھی, مدینہ کے رولز ریگولیشنز لیجسلیشن, کیسے ایک اسلامی ریاست قائم ہوگی, کیسے اس کے قانون ہوں گے, کیسے وہ ورک کرے گی. اور پھر ہم نے پڑھا تھا میثاق مدینہ, کیسے انصار اور مہاجر بھائی بھائی بنا دیے گئے, کیسے انصار اللہ, انصار کا مطلب کیا تھا,
मददगार जो कि निकला है नसर से, कैसे उन्होंने सब कुछ पेश कर दिया और कैसे हम सब ने दिल में तहैया किया था कि हम भी इंसार बनेंगे, मददगार बनेंगे एक दूसरे के भी और अल्लाह के दीन में भी इंशाल्लाह। आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम पढ़ना शुरू करेंगे। बहुत दफा आपने सुना होगा मुस्लिम्स को टेररिस्ट कहा जाता है, या कहा जाता है कि मुसलमान तो जंगे करते हैं या वो तो बहुत एक्सट्रीमिस्ट होते हैं, और टेररिस्ट का लफ्ज तो बहुत कॉमनली कह दिया जाता है। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गजवात को और जंगों को पढ़ा जाता है तो कहते थे कि वो जंग करते थे, वो ये करते थे। अगर हम बेहतरीन तरीका होता है किसी को बताने का, आप उसे अच्छा लॉजिकल आंसर दो कि हम टेररिस्ट नहीं हैं, इस्लाम में रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि, अगर हम यहाँ पे सीरत को स्टॉप कर दें, सिर्फ हम मक्की जिंदगी को देखें, तो कहीं से भी आपको एक दफा भी लगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झगड़ालू थे या लड़ने वाले थे, या कहने हमेशा क्या थी, मसलहत की कोशिश होती। कई दफा हक में होते हुए भी वो चुप कर जाते थे, अभी तक हमने यही देखा ना। लेकिन कितना अरसा इसमें गुजर गया, 13 साल। 13 साल का सबर एक सबर है। और उसके बाद भी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग की गजवात में हिस्सा लिया, वो तब जब अल्लाह सुभान व तआला का हुक्म आ गया कि अब खड़े हो जाओ, अब पावरफुल हो गए हो, अब एक उम्मत हो गए हो, अब तुमने दूसरों को, दुश्मनों को बताना है कि मुसलमान भी एक पावरफुल उम्मत है। बहुत दफा जब हमारी किसी से लड़ाई होती है या कुछ होता है तो हम चुप रहते हैं। कहीं दफा ऐसा होता है उस बंदे को लगता है कि यार इसके साथ तो जो मर्जी कर लिया जाए, फॉर ग्रांटेड लेते हैं पीपल। जब मुसलमानों ने 13 साल कुछ नहीं किया, फिर वक्त आया कि दुश्मनों को बताया जाए, कुरैश मक्का को, मुश्रिकीन को, यहूद को बताया जाए कि आप मुसलमानों को फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते थे। अगर वो चुप थे, अगर उनके हाथ रुके हुए थे, अगर उनकी जबान रुकी हुई थी, तो सिर्फ इसलिए कि अल्लाह सुबहानो ताला का हुक्म नहीं आया था। लेकिन अभी हम रूल्स पढ़ेंगे कैसे इस्लाम लड़ने के भी रूल सिखाता है, कैसे इस्लाम उसमें भी प्रोटेक्शन दे रहा है माइनॉरिटीज को। जब हमने मुस्लिम लेजिस्लेशन पढ़ी, जब हमने मदीना के कवायद पढ़े, कैसे हमने देखा कि पहला पॉइंट था कि मुसलमानों को आइडेंटिटी दे दी कि मुसलमान एक उम्मत है और अपर हैंड उनका होगा। दूसरा पॉइंट किसके बारे में था, माइनॉरिटी के बारे में, कि ठीक है जी अपर हैंड है लेकिन माइनॉरिटी को भी प्रोटेक्ट करना है। इसी तरह जंग के भी असूल हैं कि अगर जंग करने वाला आपके खिलाफ है, उसके हाथ में असलहा है, वो आप पे अटैक करेगा तो आप भी काउंटर अटैक करेंगे। लेकिन अगर वो बूढ़ा है, औरत है, बेवा है, कमजोर है, आपसे नहीं लड़ा, आप उसे कुछ कहेंगे नहीं। इस्लाम टेररिज्म नहीं सिखाता, इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ पीस। लेकिन इस्लाम वो भी नहीं है कि अगर एक मुंह पे कोई, एक गाल पे कोई चपेड़ मार है तो दूसरा गाल आगे कर देगा कि इस पे भी मारो, नहीं। अगर एक थप्पड़ मार रहा है तो आपने उसका हाथ पकड़ना है, डोंट यू डेयर, और फिर भी नहीं मार रहा तो फिर आपने अटैक करना है। मदीना की जब हमने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वेलकम किया गया, तो हमें ऐसा लगा ना कि सारी मुश्किलात अब तो खत्म होगी, अब तो सेफ जगह पे आ गए हैं। लेकिन फिर हमने पढ़ा कि 3 कबीले वहां पे थे, एक वो जो नए नए मुसलमान हुए थे जिनको अंसार कहा जाता था, एक वो जो वहां पे रहने वाले मुशरिक लोग थे, और तीसरा ग्रोह था यहूद का। ठीक, मुशरिक के 2 कबीले थे, ओस और खिजरज, और यहूद थे और न्यू मुस्लिम थे, और फिर वहां पे कौन आए थे, महाजिर। ये सारे पॉइंट्स जहन में रखेंगे तो बड़े अच्छे तरीके से, बड़े इजी आपको समझ आएगी। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लिख लीजिए अभी निशेष शुरू होने से पहले, जंग को 2 तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, एक को कहते हैं गजवा और एक को कहते हैं सिरिया। एक को कहते हैं गजवा और एक को कहते हैं सिरिया। गजवा वो जंग है, वो लड़ाई है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की, जितनी जंगें हुई जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शामिल थे उन्हें कहते थे गजवा। और वो जंगे या वो एक्शंस जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी अपने सहाबी को लीडर बना दिया, सिपा सालार बना दिया और उनको भेजा, उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद नहीं थे, उसको क्या कहते हैं, सिरिया। तो गजवा और सरिया में बहुत इंपॉर्टेंट फर्क है। गजवा उसको कहते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शिरकत करते थे, और सिरिया वो है जिसमें आप अपनी तरफ से एक सिपा सलार मुंतखब कर देते थे और वो आपको रिप्रेजेंट करता था।
अमल का बहुत नुकता बहुत बड़ा यह है कि जब बड़े लेवल पे कोई काम करना होता है तो एक बंदा हर काम कर सकता है नहीं, तो क्या करना होता है, हर बंदे की एबिलिटी के लिहाज से कि एक बंदा एक चीज में अच्छा दूसरा दूसरे में, तो उनको ड्यूटीज असाइन कर दी जाती है। इस तरह क्या होता है, बेहतरीन तरीके से काम हो जाता है। मदीना पहुंचकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां के मामलात मुरतब फरमा रहे थे, जिंदगी के मुख्तलिफ गोशों की तंजीम कर रहे थे और ये तवक्को कर रहे थे कि वहां आपको और मुसलमानों को किसी कश्मकश और टकराव के बगैर अपने दीन पर अमर करने के लिए एक पुरअमन माहौल मयसर आएगा। और हमारे जहन में भी ऐसा ही है, इतना वेलकम किया गया, इतना खुशदिली से, तो आप कोई मसला नहीं होना चाहिए, आप आराम से दीन को प्रैक्टिस करेंगे। इसी दौरान में कुरैश के दाव पेज सामने आने लगे जिनका मकसद ये था कि मुसलमानों का खात्मा हो जाए। अब कुरैश मक्का आराम से बैठेंगे, उनसे बच के मुसलमान इधर आ गए, वो बौखला रहे थे, वो तिलमिला रहे थे, उनका बस नहीं चल रहा था किसी तरीके से मुसलमानों को वापस लाएं और उनको जो है किसी भी किस्म का अजाब दें और उनके उनको मार डालें। चुनाचे कुरैश ने मुशरकीने यसरब को लिखा। मुशरकीने यसरब कौन थे? यसरब किसका नाम था? मदीना का, मदीने के मुशरिक लोगों को खत लिखा जिसमें क्या लिखा, मुसलमानों से लड़कर उन्हें मदीना से निकाल बाहर करें, अगर ऐसा ना किया तो कुरैश इनके जवानों को कत्ल कर देंगे और औरतों को कैदी बना लेंगे। धमकी भरा खत लिखा गया कि तुम्हारे पास मुसलमान आ गए हैं, तुम उन्हें कत्ल कर दो और उन्हें मदीने से बाहर निकाल दो, अगर तुम लोगों ने ऐसा नहीं किया तो हम तुम्हारे नौजवानों को कत्ल करेंगे और तुम्हारी औरतों को कैदी बना लेंगे। ये क्या था? खुला खुला जंग का ऐलान। एक उन्होंने कर दिया कि अगर ये नहीं करोगे तो हम ये करेंगे। इस खत की आमद पर यसरब के मुशरिकीन इस पर अमल दरामद के लिए उठ खड़े हुए, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके पास जाकर वाज और नसीहत की तो लड़ाई के इरादे से बाज आ गए और इधर उधर बिखर गए। जब ये खत आया तो वहां के लोगों ने कहा ठीक है जी हम लड़ते हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर भी लड़ाई, उन्होंने उन्हें नसीहत की, उन्हें समझाया और फिर क्या हुआ, वो लोग बैठ गए। जिंदगी में हर मसला लड़ाई से हल नहीं होता और हर मसले का जवाब ऊंची आवाज भी नहीं होता। बहुत दफा जब आपको लगे ना कि बात आराम से सेटल डाउन हो सकती है तो मैक्सिमम कोशिश क्या करेंगे, क्या कि आराम से ही सेटल डाउन हो जाए, लड़ाई झगड़े की नौबत ना आए, लेकिन जब बात हद से बढ़ जाए तो फिर लड़ना है। इसी तरह ओस के सरदार हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो उम्रे के लिए मक्का गए। वो अबू सुफयान बिन हल्फ के साथ बैतुल्ला का तवाफ कर रहे थे कि अबू जहल से सामना हो गया, इसने हजरत साद को पाना तो उन्हें धमकियां दी, कहने लगा मक्का में अमन के साथ घूम रहे हो जबकि अपने यहाँ बेदीनों को पनाह दे रखी है। बेदीनों किसको कह रहे? मुसलमानों को, कि खुद तो यहाँ पे घूम रहे हो और अपने वहां पे बेदीनों को पनाह दे रखी है। इससे पहले खाना काबा का तवाफ करने के लिए जितने भी लोग आते थे उन्हें कभी रोका नहीं गया था। आपने पहले हम पढ़ चुके हैं कि डिफरेंट डिफरेंट कंट्री से लोग आते थे, काबा एक मुकद्दस जगह समझी जाती थी, उसका तवाफ किया जाता था, लेकिन अब पहली दफा हुआ कि जब वो आए तो उन्होंने इनको रोका। सुनो अल्लाह की कसम, अगर तुम अबू सुफयान के साथ ना होते तो अपने घर सलामत पलट कर ना जा सकते। खुल्ला धमकी दे कि अगर तुम अबू सुफयान के साथ होते तो यहाँ से तुम जिंदा ना जा सकते। ये मुसलमानों को मस्जिद हराम से रोकने का ऐलान था और इसका भी कि अगर वो कुरैश के हदूद में पाए गए तो उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा। कुरैश के ताल्लुकात यसरब के यहूद से भी थे और यहूद जैसा कि अंजील में हजरत मसीह अलैहिस्सलाम से मनकूल हैं, सांप और सांपों की औलाद, ये एक मुहावरा उनके लिए बोला जाता था। चुनाचे वो ओस और खिजरज के दरमियान पुरानी दुश्मनियां दफन शुदा कीने उखेड़ते रहे थे, उन्हें एक दूसरे के खिलाफ भड़काने और दंगा फसाद पैदा करने की कोशिश करते थे। यूं मदीने में अंदर और बाहर से मुसलमानों को खतरात ने घेर लिया था। यहूदी क्या करते थे कि जो वहां के मुशरिक रहने वाले थे, मुशरिक रहने वाले दो कबीले कौन से थे? ओस और खिजरज। वो उनको भड़काते थे, पुरानी पुरानी बातें याद कराते थे, और जिसको यहाँ पे कहते हैं ना फाफा कुटनी का किरदार अदा करना, वो नहीं तो बात कोई और ही होगी, वो पिछली कोई बात निकाल के लिए कि उस वक्त भी ये किया था। एग्जैक्टली ऐसे यहूद ये करते थे कि पुरानी बात नहीं, और अरब जो थे वो लड़ने में बहुत तेज थे, एकदम गुस्सा आया लड़ पड़े तो वो ये वाले करते थे। तो क्या हुआ कि वहां पे रहने वाले मुसलमानों को क्या अंदर से भी खतरा लाहक हो गया और
बाहर से भी, मक्का वालों की तरफ से भी और वहां के रहने वालों से भी। यूं मदीने में अंदर और बाहर से मुसलमानों को खतरात ने घेर लिया और बात यहां तक जा पहुंची कि सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हो हथियार लेकर सोते थे और हथियार के साथ ही सुबह जागते थे। खौफ का आलम चेक कर लिया। सूरह बकरा में अल्लाह सुबहानहू तआला फरमाता है, मैं तुम्हें भूख से, खौफ से, मालों की कमी से, जानों के जाने से आजमाऊंगा। और खौफ का हाल क्या था कि हथियार लेकर सोते थे और जब जागते थे तो भी हथियार साथ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहरे का इंतजाम किया गया था। यहाँ तक कि अल्लाह ताला का ये इरशाद नाजिल हुआ, अल्लाह ताला लोगों से आपकी हिफाजत करेगा। चुनाचे आपने फरमाया, लोगों वापस जाओ, अल्लाह अज़्ज़वाजल ने मुझे महफूज कर दिया है। इतने सख्त हालात थे कि हथियार लेके सोते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अरसे तक सोए भी नहीं, तो उन्होंने एक दफा कहा कि कौन पहरा देगा ताकि मैं थोड़ी देर सो जाऊं। और उनके इर्द गिर्द उनके जो खैमा था, उनकी जो जगह थी, उसके बाहर सहाबी रहते थे। यहाँ तक कि अल्लाह सुबहान तआला ने कहा कि आपकी हिफाजत मेरे जिम्मे है, और अल्लाह ने जब कह दिया तो रसूल को इत्मीनान हो गया। उन्होंने कहा तुम सब जाओ, अल्लाह ने मेरी हिफाजत का जिम्मा ले लिया है। इन पुरखतर हालात में अल्लाह अज़्ज़वाजल ने कुरैश से किताल की इजाजत नाजिल फरमा दी। आप देखिए इजाजत कब मिल रही है, जब एंड हो चुका है, जब कोई सूरत नहीं बच रही, जब अंदर से भी लड़ाई का, जंग का खतरा है और बाहर से भी। तब अल्लाह सुबहानो ताला ने सूरह बकरा में ही किताल का हुक्म जारी कर दिया था कि अब आपको अलाव है कि अगर आपको कोई अटैक करता है तो आप लड़ सकते हैं। आइंदा चलकर हालात मजीद बदले तो ये इजाजत वाजिब के दर्जे तक पहुंच गई। जब बहुत ज्यादा, इससे भी ज्यादा लड़ाइयां हुई तो ये वाजिब हो गई, मतलब ये हो गए आप करें, आप लड़ें इनसे, जिसमें गैर कुरैश भी शामिल थे। लेकिन इन वाकयात के जिक्र से पहले इन मराहिल का मुख्तसर जिक्र जरूरी है। अब आपने देखना है कि किन किन मरहलों में आपको जंग की इजाजत दी गई। पहला मरहला, मुश्रिकीन कुरैश को बरसरे जंग समझना, क्योंकि उन्हीं ने जुल्म का आगाज किया था, लिहाजा मुसलमानों को हंग पहुंचता था कि इनसे लड़ाई लड़ें और इनका माल जब्त करें, जबकि दूसरे मुश्रिकीन अर के साथ ये सूरत हाल नहीं थी। पहले पॉइंट में क्या कहा जा रहा है कि मुश्रिकीन कुरैश जब जंग के लिए आए तो उनसे लड़ें, फिर जब अगर उन पे काबू पा जाए तो उनका माल ले दें। लेकिन ये सूरत हाल उन कुरैशियों पे नहीं लगती जो जंग के लिए नहीं आए। इजी वर्ड्स में, जो लड़ने के लिए आया है सिर्फ उसी से लड़ाई की जाए, बाकियों को लड़ाई की जद में ना लाया जाए। दूसरा मरहला, मुश्रिकीने अरब में से जो कुरैश के साथ दें, इनसे इतिहाद करें, या गैर कुरैश में से जो बजाते खुद मुसलमानों पर जुल्म व ज्यादती करना चाहें, इन सब से लड़ें। जो दुश्मन के साथ अटैच होना, उन सब से लड़ना जायज। अगर फॉर इंस्टेंस एक बंदा दुश्मन है, दूसरा भी उसका साथी बन गया और वो आपको मारने के लिए आ रहा है, तो दोनों से लड़ना जायज है। लेकिन दो बंदे हैं, एक लड़ने के लिए आया है, दूसरा लड़ने के लिए नहीं आया, तो जो पीस में है उससे लड़ना जायज नहीं है। तीसरा मरहला, जिन यहूद ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अहदो पैमा कर रखा है, अगर वो खयानत करें और मुश्रिकीन का साथ दें, तो इनके अहदे बशर्ते इस्तवारी को तोड़ देना है। जिनसे ट्रीटी हुई भी है के इजी रहेंगे, हम नहीं लड़ेंगे, लेकिन अगर वो दुश्मन की मदद करेंगे और पता चल जाएगा, तो वहीं पे वो ट्रीटी टूट जाएगी और फिर आप उनसे लड़ सकते हैं। पांचवा मरहला, चौथा मरहला, नसारा मुसलमानों से दुश्मनी का आगाज करें तो इनसे भी लड़ना, यहाँ तक कि वो छोटे बनकर अपने हाथ से जिजिया दें। पांचवा मरहला, जो मुश्रिक यहूदी या नसरानी वगैरह इस्लाम में दाखिल हो जाए, इससे हाथ रोक लेना, इसकी जान और माल से तारुज ना करना, सिवाय इस सूरत के कि वो खुद शरई तौर पर इसका सजावार हो और इसके कुफर का हिसाब अल्लाह लेगा। जो इस्लाम में दाखिल हो जाए तो फिर भी उसके दिल में ग्रज रखना कि ये तो पहले ही काफिर या ये तो पहले क्रिश्चियन थी। हमारे कल्चर में बहुत कॉमनली देखा जाता है कि अगर हमें पता चल जाए कोई न्यू मुस्लिम है, तो जिनको अकल अल्लाह ने दी है वो तो नहीं, लेकिन जिनको नहीं, जिनका तज़किया हुआ था, वो कहते नहीं है ये तो पहले क्रिश्चियन, ये ऐसे ही करती है, ये नहीं है, सोचते हैं ना वैसे। लेकिन इतनी बड़ी बात है कि अगर वो मुसलमान हो गए हैं तो पिछली बातों को छोड़ देना है, फिर आप भी उनके मुहाफिज बन जाएंगे। एक बात तो अपने दिलों में आज से लिख लें
मुसलमान मुसलमान क्या है एक दूसरे के भाई। हम चाहते हैं हमारा भाई बेहतरीन खाए, हम चाहते हैं हमारा भाई बेहतरीन पहने, हम चाहते हैं हमारा भाई बेहतरीन जगह रहे, हम चाहते हैं हमारे भाई को किसी किस्म की तकलीफ ना हो। लेकिन क्या मेरे फेलो मुस्लिम्स जो मेरे इर्द गिर्द हैं, क्या उनके बारे में भी मेरे ये ख्यालात हैं? सच बताऊं तो नहीं हो। ज्यादातर देखा गया क्या होता है, मैं खा लूं वो खाए ना खाए मुझे क्या है, मैं पहन लूं वो पहने ना पहने इट्स नॉट माय हेडेक। लेकिन जब कोई इस्लाम के दायरे में दाखिल हो गया तो कोशिश करें हर तरह से उसको प्रोटेक्ट करें। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कैसे प्रोटेक्ट करना है। अगर आपको आदत है एक सिल्क के सूट पहनने की, फॉर इंस्टेंस एग्जाम्पल दे दी 5,000 का आता है, ठीक है, आप सिल्क का पहनती हैं, आपने जाना भी कहीं नहीं है, आपने उसको पहनना भी एक दफा है और फिर उतार दे रहे हैं, और फिर आप कहती हैं जी हमें तो ये सिखाया गया है कि इक्वल रखना है, तो 5,000 का ही मैं अपनी मेट को जोड़ा ले देती हूँ सिल्क का। अगले दिन वो आएगी तो उसकी क्या हालत होगी, चुच्चड़ मुच्चड़ हुआ होगा, पसीने में वो शराबूर होगा, उसका हाल भी नहीं कोई होगा, सालन के दाग भी लगे होंगे। अक्ल से काम लेना है, जिस इंसान को जो दे रहे हैं ना उसके लिहाज से, उसके लिए बेहतर क्या होगा कि मोटा कपड़ा हो, पायदार कपड़ा हो, ऐसा कपड़ा हो जो वो आराम से पहने। सिल्क के जोड़े का उसको फायदा होगा, और वो 5,000 की रकम में आप एक सिल्क का जोड़ा लेके दे रही हो, उस 5,000 में उस गरीब के घर के कितने काम हो जाएंगे। इस्लाम हिकमत अमली और अक्ल से काम लेना सिखाता है, और हमेशा याद रखें कि हर रूल हर वक्त अप्लाई नहीं होता, इस्लाम सिचुएशन के लिहाज से चेंज होता है। आप में से जो लोग दीन से जुड़े हुए हैं उन्हें पता है कि अगर कोई भी खुदा ना खासा मसला हो तो मुफ्ती साहब पूरी सिचुएशन सुनते हैं दोनों फरीकों की, और फिर वो कोई भी फतवे पे जाते हैं। अगर एक ही रूल सब पे अप्लाई होता तो फिर तो एक बुक आ जाती ना, तो वो उसी से देखते कि हाँ जी ये रूल अप्लाई हो गया है। इसी तरह कोई भी बात करने में, किसी के बारे में बात करने में जल्दी ना करें, जरूर मदद करें लेकिन अकल से और सोच के साथ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमान शुरू ही से एहतियात का दामन पकड़े हुए थे, और उन्होंने पहरे और हथियारों के साथ सोने का इंतजाम कर रखा था। जब किताल की इजाजत नाजिल हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौजी तलाया गर्दी, फौज जो थी वो रात के टाइम जाती थी और गश्त करती थी। जैसे आजकल देखें अगर कोई कहते हैं कि पुलिस वैन जो है वो फिर रही है, वो देख रही है कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौजी गश्त का इंतजाम फरमाया जिसका सालार अपने किसी सहाबा को बना दिया करते थे, इसे सिरिया कहा जाता है। एक चंद लोगों को इकट्ठा किया, उसका एक सिपा सालार बना दिया किसी सहाबा को, और कहा कि डिफरेंट जगह पे चले जाओ। अब मदीना है, मदीना के चार अतराफ हैं, एक सहाबी को सिपा सालार बनाया, उनकी ड्यूटी लगाई कि उधर जाके देखे उधर से कोई खतरा तो नहीं है, दूसरे की लगाई इधर जाए, तीसरा इधर जाए, चौथा इधर जाए, कहीं बहुत दफा ऐसा होता था कि खतरा नहीं होता था, वो गश्त करके वापस आ जाते थे, अगर खतरा महसूस होता था तो वहां पे लड़ते थे और फिर वहां से प्रोटेक्ट करके आते थे। तो इस एक्टिविटी को कहते थे सरिया। और कभी कभार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नफ्से नफीस भी निकलते, उसे गजवा कहते हैं, इसे तलाया गर्दी के मकासद ये थे। अब ये जो गश्त करने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था, इसका मकसद क्या था? दुश्मन की नकल और हरकत का पता लगाना और मदीने के इतराफ को महफूज रखना, ऐसा ना हो कि दुश्मन मुसलमानों पर धोखे से टूट पड़े। ठीक है, क्या करना है? नकल और हरकत का पता लगाना है और मदीने को महफूज रखना। नंबर टू पॉइंट, कुरैश के काफिलों से छेड़खानी करके इन पर दबाव डालना ताकि इन्हें अपनी तिजारत और जानो माल के लिए खतरे का एहसास हो। इतना अरसा वो मुसलमानों को दबाते रहे, उन्हें डराते रहे, उन्हें ये बताना कि वी एग्जिस्ट, हम भी एक कौम है, हम भी लड़ सकते हैं, अब ये पुराना तरीका नहीं चलेगा। इसके बाद या तो अपनी हिमाकत से बाज कर मुसलमानों से सुलह कर लें और इन्हें इस्लाम को फैलाने और इस पर अमल करने के लिए आजाद छोड़ दें, और यही मुसलमानों की इंतहाई आरजू थी, या जंगो के ताल का रास्ता अपनाएं, और जाहिर है कि ऐसी सूरत में वो सबसे पहले अपनी तिजारत का रास्ता खो देंगे क्योंकि वो मदीने के इतराफ से गुजरता था। अगर नहीं करेंगे तो तिजारत खत्म हो जाएगी क्योंकि वो मदीने के इर्द गिर्द से गुजरता था, और दूसरे दर्जे पर अल्लाह का हुक्म और इसकी मदद से अपने शर और जुल्म का बदला पा जाएंगे। इसकी तरफ अल्लाह सुबहान तआला के कलाम में कई बार इशारा किया जा चुका था। नंबर थर्ड पॉइंट है, दूसरे कबाइल के साथ दोस्ती और तआवुन और जंग ना करने का मुआहिदा करना।
डिफरेंट जगह पे जाएं, उनको दोस्ती का पैगाम दें, उनको इस्लाम का पैगाम दें और एक मुआहिदा कर लें ताकि अगर बाहर से कोई हम पे हमला करता है तो सब वो मिल ना जाएं, जब हमारे पास एक एग्रीमेंट हुआ होगा। अल्लाह का पैगाम पहुंचाना और कौलन और अमलन इस्लाम की दावा देना। इस सिलसिले में पहला सीरिया जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा वो सीरिया सैफुल बहर कहलाता है। पहले सीरियो को कहते हैं सीरिया सैफुल बहर, इसे आपने रमजान सन 1 हिजरी में भेजा। कुरान मजीद किस महीने में नाजिल हुआ? हिजरत किस महीने में की गई? पहला सीरिया कब हुआ? रमजान में, रमजान सन 1 हिजरी में भेजा और अपने चचा हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब को इसका अमीर बनाया। इसमें कुल 30 महाजरीन थे। ये लोग ऐस के अतराफ में बहरे अहमर के साहिल तक गए और कुरैश का एक काफिला जो अबू जहल की सरगर्दगी में शाम आ रहा था इससे सामना हुआ। दोनों फरीकों ने सफे बांधी, करीब था कि जंग हो जाती लेकिन मजदी बिन अमर जहनी ने बच बचाव करा दिया और दोनों फरीक वापस चले गए। जंग नहीं हुई, करीब था कि हो जाता। वो तजारत का सामान लेकर आ रहे थे, ये गश्त के लिए गए थे और बीच में कोई जंग नहीं हुई। ये इस्लामी तारीख का पहला सरिया और पहला फौजी अमल था। अब फौजी अमल शुरू हो गए। पहले फौजी अमल क्यों नहीं शुरू हुए? पहले लड़ाई का हुक्म क्यों नहीं आया? क्योंकि पहले फौज ही नहीं थी। जब मक्का में थे तो इक्का तिक्का लोग इस्लाम ला रहे थे और वो बेचारे गुलाम थे, गरीब थे, मस्कीन थे। फिर ऐसा ऐसा क्या हुआ, उनके अंदर तौहीद, रिसालत और आखरत जो है मेन जो टॉपिक्स हैं मक्की सूरतों के, वो उनके अंदर इम्बेड किया गया। ये हमेशा याद रखें, किसी को दीन के करीब लाने हैं सबसे पहले अल्लाह का तारुफ कराएं। जो अल्लाह से मोहब्बत करेगा वही तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करेगा, फिर रसालत और फिर आखरत। जब ये मजबूत हो गए, मुसलमान जद्दे में हो गए, फिर हुक्म आया कि अब लड़ें। ये इस्लाम का पहला सरिया और पहला फौजी अमल था। इसका झंडा सफेद था। पहले सरिये का झंडा क्या था? सफेद था। ये इस्लामी तारीख का पहला झंडा था। पहला झंडा इस्लामी तारीख का कब बुलंद किया गया? पहले सरिये में। क्विज का आंसर मैं आपको भी बता रही हूँ। और इसके अलमबरदार अबू मुर्शिद कनाना बिन हसैन अनवी थे। इसके बाद पे दर पे सिरिये रवाना किए गए। चुनाचे शवाल में अबू उबैदा बिन हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हो को 60 महाजरीन के साथ वतन राबे भेजा गया। वहां अबू सुफियान से सामना हुआ जो 200 आदमियों के साथ था। दोनों तरफ से तीर चले लेकिन जंग ना हुई। आप डिफरेंट ट्रूप्स जा रहे हैं, उनको भी पता चल गया अब तो मुसलमान हरकत में आ गए हैं, आप तो जंग होगी। पहली दफा जब गए तो कुछ भी नहीं हुआ, तीर भी नहीं चले। दूसरे सिरिये में तीर चले लेकिन जंग ना हुई। फिर इसी कदा में हजरत साद बिन नबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो को 20 महाजरीन के साथ राबिर के करीब फरार की तरफ भेजा गया लेकिन इनका किसी से सामना ना हुआ। तीसरी दफा जब भेजा तो सामना ही किसी से ना हुआ, कोई लश्कर वहां पे नहीं आ रहा था। इसके बाद सफर सन 2 हिजरी में 70 महाजरीन के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजाते खुद निकले और अबवा या वदान तशरीफ ले गए लेकिन वहां किसी से सामना ना हुआ। फिर तीसरी दफा, चौथी दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद गए लेकिन वहां पे भी किसी से सामना आपका ना हुआ। इस सफर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमर बिन मक्शी अल जुमरी के साथ अमान और तावुन का मुआहिदा किया। ये पहली मुहिम है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिनफ्से नफीस खुद निकले। जब पहली दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद निकले तो क्या किया? अमन और अमान का मुआहिदा करके आए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल सन 2 हिजरी में 200 महाजरीन के साथ रिजवा के इतराफ में बवात तक तशरीफ ले गए, वहां भी किसी से सामना ना हुआ। इसी महीने में कुर्स बिन जाबिर फहरी ने मदीने की चरागा पर छापा मारा और कुछ मुरबेशी हांग कर ले गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 महाजरीन के साथ इनका ताकुब किया और बदर की इतराफ में सवान तक तशरीफ ले गए लेकिन कुर्स निकल भागा। इस वाक्य को गजवाए बदर उला भी कहते हैं। हमारे जहन में तो गजवाए बदर एक ही है ना, जिसमें 313 सहाबी थे, मुसलमान थे और बाकी, लेकिन गजवाए बदर उला दोबारा सुनिएगा और इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रबीउल अव्वल सन 2 हिजरी में 200 महाजरीन के साथ रजवा के तराफ में बवात तक तशरीफ ले गए
वहां भी किसी से सामना ना हुआ। इसी महीने में कुर्ज बिन जाबिर फैरी ने मदीने का की चरागा में छापा मारा और कुछ मवेशी हांग कर ले गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 महाजरीन के साथ इसका ताकुब किया और बदर के अतराफ में सवान तक तशरीफ ले गए, लेकिन कुर्ज निकल भागा। एक बंदे थे, उनका नाम था कुर्ज बिन जाबिर फहरी। उन्होंने मदीना की वो जगह जहाँ पे बकरियां चरा करती थी वहां पे आए, कुछ मवेशियों को हांका और लेके गए मक्का की तरफ। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 महाजरीन के साथ उनका पीछा किया, लेकिन वो निकल गए थे। इसको क्या कहते हैं? गजवाए बदर उला। उला कहते हैं पहली गजवाए बदर, क्योंकि ये बदर के मकाम पर हुई थी। इसके बाद आप जमादियुल अव्वल या जमादियुल उखरा 2 हिजरी में 100 या 250 महाजरीन के साथ जुल उशेरा तक तशरीफ ले गए। मकसूद कुरैश के एक काफिले को रोकना था जो मुल्क शाम तक जा रहा था, लेकिन वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहुंचने से चंद दिन पहले ही जा चुका था। इस सफर में आपने बनू मुदलिज के साथ जंग न करने का मौईदा किया। फिर रजब सन 2 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह बिन हजश असदी रजी अल्लाह ताला अन्हो को 12 महाजरीन के हमरा मक्का और ताइफ के दरमियान मकाम नखला के लिए रवाना किया। मकसूद ये था कि वो कुरैश के एक काफले की खबर लाएं, मगर इन लोगों ने काफले पर हमला करके एक आदमी को कत्ल और 2 को कैद कर लिया और काफले को हांग खिलाया। इसी हरकत पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हुए, चुनांचे कैदियों को छोड़ दिया और मकतूलों का खून बहा अदा किया। ये वाकया रजब की आखिरी तारीख को पेश आया। इसलिए मुशरिकीन ने शोर मचाया कि मुसलमानों ने हराम महीने की हुरमत पामाल कर डाली। हुरमत माले महीने कितने? 4। कौन कौन से हैं? ठीक, ये 4 हैं हुरमत वाले महीने। हुरमत वाले महीनों में जंग और किताल करना शुरू से ही मना है। एक मुसलमानों का चूक गया और एक वहां से कुफार का आया, जिस दिन उनसे कत्ल हुआ उस दिन चांद निकल आया था, लेकिन ये बात मुसलमानों को नहीं पता थी। तो जब ये हो गया तो शिकायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए कि उन्होंने हुरमत वाले महीने में जो है वो कत्ल किया है। इस पे अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया, लोग आपसे हराम महीने में लड़ाई के मुतालिक पूछते हैं, आप कह दें इसमें जंग करना बड़ा गुनाह है और इसकी राह और इसमें और अल्लाह की राह से रोकना और इसके साथ कुफर करना और मस्जिद हराम से रोकना और इसके बाशिंदों को वहां से निकालना, ये सब अल्लाह के नजदीक और ज्यादा बड़ा जुर्म है और फितना कत्ल से बढ़कर है। शबान सन 2 हिजरी में किबला भी बैतुल मकदस की जगह खाना काबा को बना दिया गया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये दोनों ट्रूप्स आए, एक शिकायत लेकर आए कि हुर्मत वाले महीने में हमारे बंदे को कत्ल किया गया, दूसरे मुसलमान, तो आपने पूछा कि ये आपने क्यों किया है? तो उन्होंने कहा कि हमें पता नहीं चला था कि चांद नजर आ चुका है, इसलिए ये मामला रफा दफा हो गया। लेकिन अगर उन्हें यकीन होता कि उन्हें पता था कि हुर्मत वाला महीना है और कत्ल हो गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या अपने साथियों को सजा देते? बिल्कुल देते। जो रूल्स होते हैं ना, उसमें मेरे साथ कौन है या मेरा साथी कौन है वो नहीं देखना होता, उसमें किसकी बात करनी होती है? इंसाफ। और आप सबको पता है कि जब मदीना आए थे तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे, किस डायरेक्शन में? जब मक्का में थे तो खाना काबा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे, जब मदीना आए थे तो किस तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे? बैतुल मकदस की तरफ। ठीक है, जब ये वाकया पेश आया तो शबान सन 2 हिजरी में किबला भी बैतुल मकदस की जानिब खाना काबा को बना दिया गया। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का तो याद आता था, और जब बैतुल मकदस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते थे, क्यों करते थे? क्योंकि यहूद उस तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। तो वहां पे जब गए तो उन्होंने खाना काबा को छोड़ दिया बैतुल मकदस, तो बार बार आसमान की तरफ देखते, जबान से नहीं बोला, बार बार आसमान की तरफ। और अगर आप कुरान की आयतें पढ़ें तो इतने खूबसूरत अल्फाज आते हैं कि हम तेरी आंखों का उठना देखते थे। इसीलिए अल्लाह ताला ने नमाज के दौरान ही किबले की तब्दीली का हुक्म भेजा और सारे सहाबा नमाज पढ़ते पढ़ते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्शन चेंज की, सर सोचें नमाज पढ़ रहे हैं
हुक्म आ गया, वही आ गई कि आप खाना काबा की तरफ चेंज हो जाए। नमाज पढ़ते पढ़ते वो टर्न हुए, एक सहाबी ने भी नहीं, पीछे पीछे सहाबी टर्न। अतात का आलम, ट्रस्ट का आलम, और कितना यकीन था उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। इसीलिए किबला तब्दील हो गया, किसी सहाबी ने सवाल नहीं किया, और फिर सब मुसलमान जहां भी हो उनकी डायरेक्शन क्या बन गई थी, खाना काबा। ये आपको पता होना चाहिए कि एक टाइम पे जब मदीना हिजरत की गई थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मक़दस तक की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ी है। फिर जब अल्लाह का हुक्म आया और फिर जो था वो किबला तब्दील हो गया। वसल्लम यही चाहते थे और इसी का इंतजार करते थे कि किबला तब्दील हो जाए। इससे बाज धोखे बाज मुनाफिकीन और यहूद भी मंजरे आम पर आ गए, जो झूठ मूठ मुसलमान बने हुए थे। चुनाचे ये मुर्तिद हो गए और मुसलमानों की सफें इनसे पाक हो गई। जब किबला तब्दील हुआ तो ऐसे लोग जो प्रिटेंड कर रहे थे, जो मुनाफिक थे, वो निकल गए। और ऐसा ही होता है, जब बहुत सी चीजें आती है ना, अल्लाह ताला छांट पटक के ना एक जत्थे को पूरा तश्कील देता है और पीछे रह गए असली मुसलमान। ये थी जंगी नकलो हरकत जो मदीना और इसके अतराफ में अमन की हिफाजत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों ने कायम कर रखी थी। इससे कुरैश को ये बतलाना भी मकसूद था कि अगर वो अपने शर से बाज ना आए तो अंजाम बुरा होगा, लेकिन वो अपनी खुदसरी और तकबुर में बढ़ते ही गए। चुनाचे बदर के मैदान में इसकी सजा पा ली और जजा बाहर हाल घाटे ही की। इस्लाम हमें ऑर्गेनाइज होना सिखाता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप 1, 2, 3 करके लिखते जाए। हमने इस्लाम हमें क्या सिखा रहा है, सबसे पहले टू बी ऑर्गेनाइज्ड, हमने ऑर्गेनाइज होना है। हमें पता होना चाहिए कि हमने किस काम किस टाइम पे करना है, मैंने कब उठना है, मैंने कब सोना है, मैंने कब क्या करना है, मैंने कब क्या करना है। उसके बाद अगर मैं किसी भी इंस्टीट्यूट की बुनियाद रखती हूँ, चाहे वो इस्लामी है चाहे वो बिजनेस है, मैंने उसके कवायद और जवाबित बनाने और वहां पे मौजूद लोगों को बताना है। जब मैंने बनाने हैं तो बीइंग मुस्लिम मैंने ऐसे बनाने हैं जो इस्लाम के और शरीयत के अकॉर्डिंग हो। तीसरा पॉइंट, जब मैंने वो रूल्स बनाने हैं तो अगर मेरे पास कोई माइनॉरिटी, कोई गैर मुस्लिम, कोई अहले किताब है तो मैंने उसका भी ख्याल रखना है। चौथी बात, इस्लाम हमें ये सिखाता है कि पहले आपने लड़ना नहीं है, जंग नहीं करनी, किसी किस्म का लड़ाई झगड़ा नहीं करना, लेकिन अगर कोई आप पे चढ़ दौड़े तो आपने अपनी हिफाजत करनी है। आपने ये नहीं कहना कि मैं तो गरीब मस्कीन हूँ, आप मेरे साथ जो मर्जी कर ले। नहीं, हमने विमेन ऑफ कैरेक्टर बनना है। हमारा कैरेक्टर कैसा हो, स्ट्रॉन्ग, इतना स्ट्रॉन्ग कि दुनिया चाहे कह ले कि ये तो ऐसी ये तो वैसी, लेकिन जो हमें जानते हो वो कहीं सवाल ही पैदा नहीं होता। अल्लाह सुभान व तआला हमारे इल्म में और अमल में इजाफा करे, और जो कुछ हम सुन रहे हैं अल्लाह हमें ऐसा बनाए कि हम करने वाले भी हो जाएं, और हम ऐसे बन जाएं अल्लाह सुभान व तआला हमसे राजी आए और हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात जाए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में बहुत ज्यादा याद रखिएगा। और एक जो बात बहुत जरूरी आपको बताना है कि मुझे आप सब से अल्लाह के लिए मोहब्बत है। आप भी एक दूसरे से अल्लाह के लिए मोहब्बत करें, अपने दिल को बड़ा रखें, छोटी छोटी बातों को माफ कर दें, क्या पता कल हम हो ना हो। अपना बहुत ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिही وصحبه وسلم.